سنوات؟ اوكي. ايوه 2 سنه انا في باكستان. ولماذا رجعت الى باكستان؟ رجعت ايش؟ لماذا انت جيت من السعوديه الى باكستان؟ انا يجي السعوديه بس شغل خلاص بعدين يجي. مشكله في السعوديه نعم. ايوه شرطه مشكله. دي شرطه وشفته انت شرطه على طول تعبان. चाय पियेंगे? नहीं ज़रूर। और कुछ आप चाय पी सकते, कब पी सकते? انت تبغى شاي؟ نعم لا شكرا شكرا. المره المقبله. ايش تبغى؟ لا ولا شيء شكرا. اي شيء اكل؟ لا شكرا شكرا. आप भी He speaks Arabic good, huh? Good Arabic, huh? He's worked for the 4 years. Yeah, it's nice. 4 5 years. Yeah. Maybe Shukta is Yeah. Shorta up. So how many percent now? 18, 18. Okay, slow. 19. Just 1% more. Okay. Red icon is close, green is come. Then I will start close. आपके लिए आ रही है बस वो उसमें भी कंफ्यूजन थी ना. अभी वो भी काम कर रही है तभी और आ जाएगी. नई वाली तो ज़्यादा बेहतर है. कहाँ जा रहे हैं? आप कहाँ जा रहे हैं? कोई नहीं लेके जाता तो फिर चलो बेहतर पता चल रहा है. नहीं मेरे पास इतना है लेकिन अच्छा फ़ोन है. लोग मांगते बहुत है ये. वाईफाई में इसके देख लीजिएगा और सिग्नल वीक हो जाते हैं. ज़रा दूर जाओ. मैं देख लेता हूँ. वाईफाई ओके करना है. एलसीडी होगी, 2 स्पीकर हो गए, वाइब्रेटर मस्त. कुछ बोला? गूंगा नासिर के कितने पैसे देने? 10,000 एक देने और इसके दे देने बस. और कोई लेना देना नहीं है. वो है 8 नोट 8 है. कौन सी 8 है? गोली. वो तो गोली मारना बस. जब जाएंगे तो देखेंगे. और कौन से देने ना सकते? मुझे उससे ऊपर वाले से लाई थी.
अदर वो किधर है फ़ोन सारे? हाँ सारे इधर खोल के रखो, बस ये फाइनल हो गया। उल्टे करके After 10 years, I can repair. Hmm? After 10 years. After 10 years? Yeah, really? Ah. Bismillah. ये साली को देना, साली को बंद नहीं होगा। 25 की थोड़ी टेढ़ी है, चेक कर लीजिएगा फ्रेम के साथ जो लगी है खोलना नहीं है। हाँ इसी तरह We are going to a review. Sorry? Review. Ah, okay. This is okay. Yes. अच्छा जी, ऐसा क्या करना था? डाल दिए निसार? जी साली डाल दी है, सही है। इसके ये पतली नहीं है साली, ये टेढ़ी है, इस वजह से मैंने जोर नहीं लगाया। मैंने कहा ये ना स्क्रीन में मसला बना। $19%. It's Okay. good. Okay. Okay. So I'll try. We'll check. How much I owe you? As you wish. No, tell me because No problem. how much? We got a review. Okay. Thank you. Arabic? What's your name? Imran. Imran. So I would like to thank Imran. My very old iPhone 3G was not working anymore, and I guess I had an issue with my battery, and so he did a good work. Now I have revived my old iPhone. Thank you very much, Imran. Thank you for your job. Arabic. Okay, next time. Thank you. I will combine it. Okay. No, next time. Okay.